चलो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फैज़ान। आप देख रहे हैं बकरा मंडी पंजाब का चैनल। और ये जो सी फैसला पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में जो सी पंजाब में जो मुकाबला हुआ था पत्तों की में जी, पत्तों की जी में मुकाबला हुआ था। और ये सब फर्स्ट आई थी। और इसका दूध की कितनी पैदावार थी उस वक्त? दूध की पैदावार तकरीबन 1.5 से पौने 2 मन है। 1.5 से पौने 2 मन के करीब। अच्छा, पूरे दिन की होती है ना, इनकी चवाई होता है, मुकाबला होता है। अच्छा पूरे दिन में इतना दूध देना है इन्होंने। सही हो गया। हाँ जी। और ये तकरीबन हमने ली थी 4.5 लाख की, 50,000। सही। ये किस जगह से आपने खरीदी थी? ये हमारा दोस्त है, तो अच्छा, उनके पास थी ये। अच्छा अच्छा, तो उनसे ली थी हमने। अच्छा, यानी कि आपने दोस्त से ली, यानी कि इलाका एरिया कौन? ये थी उनके पास ही। अच्छा, थी ना जब उनके पास से मुकाबला, तो वो, लेकिन वो देते नहीं है। ये जानवर ऐसे होते हैं कि जिनसे प्यार होता है देते नहीं देते। लेकिन वो हमारे बड़े अच्छे प्यारे दोस्त थे, तो उन भाई से हमने ली थी। अच्छा अच्छा, यानी कि 4.5 लाख की। हाँ जी, सही हो गया जी। और माशाल्लाह से अब कितना दूध ये दे रही है? अभी तकरीबन ये अभी है, प्रेग्नेंट होने वाली है, तो ये अभी थोड़ा है, तो इसको अभी दूध जो है ना, इसके पास कम ही है, 10-12 किलो है। हाँ जी। एक टाइम का कि पूरे दिन का? दोनों टाइम का। हाँ सही हो जी। गया। ये प्रेग्नेंट है ना, तो फिर इसलिए जब ये होती है ना, तो हाँ जी, तो जब ये होती है ना तकरीबन 5वें 6ठे महीने में, तो इनका दूध खुद कम होना शुरू हो जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ जी। फिर एक टाइम में आता है ये तो फिर दूध देना बंद कर देती हैं लास्ट 2 महीने में, 3 महीने। सही हो गया जी। तो ये होता है कि इनको छोड़ना, इनको ना मतलब इनका दूध निकालना छोड़ना पड़ता है, इनकी चवाई छोड़नी पड़ती है। क्योंकि जब अगर हम इसको नहीं ना छोड़ते, तो ये होता है कि उनके बच्चों के अंदर मिनरल की ज़रूरत होती है, ऐसे ही है। विटामिन की ज़रूरत होती है, काफ़ी चीज़ों की, जैसे हम इंसानों में ज़रूरत होती है। तो यही चीज़ होती है कि अगर हम इनको इनकी सेवा नहीं करते, तो फिर वो या तो बच्चा सही तरह से सेहतमंद नहीं होता, और जानवर भी सही तरह से सेहतमंद नहीं होता। सही हुई माशाल्लाह से, बड़ी खूबसूरत भैंस है ये। और इनने विन किया था। हाँ जी। और इसकी बेटी थी ना, वो भी माशाल्लाह अभी हो जानी थी, काफ़ी बड़ी थी। अच्छा। लेकिन वो इधर ना एकदम से वो रेडी में थी, तो इन्होंने पता नहीं ध्यान नहीं किया, तो वो बेचारी ऐसे ही आओ के ना गले में फंदा पड़ के वो मर गई। वो बड़ी अच्छी थी, वो भी तभी तकरीबन इस जैसी होनी थी, अभी इतनी बड़ी। सही हो गई माशाल्लाह से, बहुत प्यारी। ठीक है।